क्या आप जानते हैं जिस रेशम के धागे के आप कपड़े पहनते हैं उसको छोटे छोटे कीड़ों की मदद से बनाया जाता है। ये एक छोटा सा कीड़ा 1 किलोमीटर तक मजबूत धागा बना सकता है, लेकिन इन रेशम के धागे के लिए इन कीड़ों को जिंदा ही पानी में उबालना पड़ता है, जिसकी वजह से मर जाते हैं। तो आखिर ये धागा इनको बिना नुकसान पहुंचाए क्यों नहीं बनाया जाता, चलिए जानते हैं। दोस्तों, इस धागे को बनाने के लिए सबसे पहले इन कीड़ों को एक बड़ी सी ट्रे में धूप में रखते हैं। उसके बाद कुछ ही दिनों में ये कीड़े अपने चारों तरफ कवच की तरह रेशम के धागे का गुच्छा बना लेते हैं, जिनको निकालकर अच्छे से पानी में उबालते हैं, जिससे रेशम के धागे जिस गोंद से चिपके रहते हैं वो छूट जाता है। फिर इनसे धागे निकालकर स्पिनिंग रील में भर लेते हैं। वहीं अगर इस कीड़े को ज्यादा दिन ऐसे ही छोड़ देंगे तो अपने आप कवच को तोड़कर बाहर आ जाएगा, जिससे बेकार और कम धागा प्राप्त होगा।